जय श्री राम। भरत जी त्रिवेणी संगम जिसे कहते हैं प्रयागराज में, वहाँ पहुँच गए हैं और गंगा स्नान, गंगा मैया को, त्रिवेणी मैया जहाँ गंगा यमुना का और माता सरस्वती का मिलान हुआ है, उसे ही त्रिवेणी संगम बोलते हैं। तन पुल केहू हिय हरस सुनि रामा, बेनी वचन अनुकूल सिया रामा। भरत धन्य कही धन्य सुर रामा, हर्षित बरसहि फूल सिया रामा। त्रिवेणी के अनुकूल वचन सुनकर भरत जी का शरीर पुलकित हो गया, हृदय से आनंद हुआ। भरत जी को धन्य धन्य कहकर देवता आकाश से फूलों की वर्षा करने लगे। प्रमुदित तीर्थ राज निवासी, बैखानस बटु गृह उदासी। कहीं परस पर मिली 10 पाचा, भरत स्नेह शील सुचि साचा। तीर्थराज प्रयाग के निवासी, वानप्रस्थ ब्रह्मचारी, गृहस्थ और सन्यासी 10-5 मिलकर आपस में कहते हैं कि भरत जी का प्रेम और शील पवित्र और सच्चा है। सुनत राम गुण ग्राम सुहाए, भरद्वाज मुनि बर पहियाए। दंड प्रणाम करत मुनि देखे, मूर्तिमंत भाग्य निज लेखे। रामचंद्र जी के सुंदर गुणों को सुनते हुए भरत जी मुनीश्वर भरद्वाज के पास गए। भरत जी को दंडवत प्रणाम करते हुए देखकर मुनि ने उन्हें अपना मूर्तिमान सौभाग्य समझा। धाई उठाई लाई उर्लीन है, दीन्ही आशीष कृतार्थ कीन है। आसन दीन नाई सिरु बैठे, चहत सकुच गृह जनु भजी पेठे। उन्होंने दौड़कर भरत जी को उठाकर अपनी छाती से लगा लिया और आशीर्वाद देकर कृतार्थ किया। फिर आसन दिया। वे सिर नवाकर बैठे, मानो भागकर संकोच के घर में छिपना चाहते हैं। मुनि पूछब कछु यह बड़ सोचू, बोले ऋषि लखी शील सकोचू। सुनह भरत हम सब सुधि पाई, विधि कर तब पर कछु न बसाई। भरत जी को यह बड़ा सोच था कि मुनि कुछ पूछेंगे। उनका शील और संकोच देखकर मुनि बोले, हे भरत सुनो, हमने सब हाल सुन लिया है। विधाता की करतूत पर कुछ बस नहीं चलता। तुम गलानी जिय जानी करहु रामा, तुम गिलानी जिय जनी करहु रामा। समुझी मातु कर तू तिसिया रामा, तात कह कहीं दोषु नहीं रामा। गई गिरामती दूत सिया रामा। माता की करनी समझकर अपने जी में ग्लानि मत मानो। हे तात, इसमें कैकेयी का कुछ दोष नहीं है। उसकी बुद्धि सरस्वती बिगाड़ गई थी। यह कहत भले कहि न को, लोकु वेद बुद्ध सम्मत दो। तात तुम्हार विमल जस गाई, पाहि लोकौ
वेद बड़ाई, यह कहते भी कोई भला नहीं कहेगा, क्योंकि विद्वान लोग और वेद दोनों को ही मानते हैं। हे तात, तुम्हारा निर्मल यश गाकर लोक और वेद दोनों ही बड़ाई पावेंगे। लोक वेद संबत सब कहीं, जेहि पितु देई राजु सोलहीं। राउ सत्यवत तुम्हि बुलाई, देत राजु सुख धर्म बढ़ाई। लोक और वेद दोनों के मत से सब कहते हैं कि जिसे पिता राज्य दे वही पाता है। राजा सत्य प्रतिज्ञ थे, वे तुम्हें बुलाकर राज्य देते तो सुख मिलता, धर्म रहता और बड़ाई होती। राम गवनु बन अनरथ मूला, जो आसुनि सकल विश्व भय सूला। शोभावी बस रानी अयानी, करी कुचाल आतहु पछतानी। श्री रामचंद्र जी का वन गमन की अनर्थ की जड़ है, जिसे सुनकर सब संसार को दुख हुआ। भावी वश में वे समझ रानी भी कुचाल करके अंत में पछताई। तहु तुम्हार अलप अपराधु, कहि स्वधम अयान असाधु। करते हूँ राजू तो तुम्हें ना दोषु, राम ही होत सुनत संतोषु। उसमें कोई तुम्हारा तनिक भी अपराध बताए तो वह नीच मूर्ख और दुष्ट है। जो तुम राज्य करते तो भी तुम्हें दोष न होता। रामचंद्र जी को भी सुनकर संतोष होता। अब अति कीन्हु भरत मल रामा, तुम ही उचित मत एहु सिया रामा। सकल सुमंगल मूल जग रामा, रघुबर चरण परहु सिया रामा। हे भरत, अब तुमने बहुत ही भला किया, तुमको ऐसा करना ही उचित था। जगत में श्री राम के चरणों में प्रेम होना ही संपूर्ण आनंद मंगलों की जड़ है। सो तुम्हार धनु जीवन प्राणा, भूरि भाग को तुम ही समाना। यह तुम्हार आचरजु न ताता, दशरथ सुवन राम प्रिय भाता। वे राम जी तुम्हारे धन जीवन और प्राण है, तुम्हारे समान बड़भागी कौन है। हे तात, यह तुम्हारे लिए अचरज की बात नहीं है, क्योंकि तुम दशरथ जी के पुत्र और राम जी के प्यारे भाई हो। सुनहु भरत रघुबर मन माही, प्रेम पात्रु तुम सम को नाही। लखन राम सीतहि अति प्रीति, निशि सब तुम्हि सराहत बीती। हे भरत, सुनो, श्री राम जी के मन में तुम्हारे समान प्रेम पात्र दूसरा कोई नहीं है। लक्ष्मण जी, श्री राम जी और सीता जी की सब रात अत्यंत प्रेम से तुम्हारी बड़ाई करते ही बीत गई। जाना मरमु नहात प्रयागा, गन होई तुम्हारे अनुरागा। तुम पर अस स्नेह रघुबर के,
सुख जीवन जग जस जड़ नर के। प्रयाग स्नान करते समय मैंने उनका मर्म जाना, वे तुम्हारे प्रेम से में मग्न हो रहे थे। श्री रामचंद्र जी का तुम पर ऐसा प्रेम है जैसा मूर्ख मनुष्य संसार में सुखपूर्वक जीने में प्रेम रखता हो। यह न अधिक रघुबीर बड़ाई, प्रणत कुटुंब पाल रघुराई। तुम तो भरत मोर तेहु, धरे देर है जनु राम सनेहु। श्री राम जी की यह बहुत बड़ी बड़ाई नहीं है, क्योंकि वे तो शरणागत के कुटुंब का भी पालन करने वाले हैं। हे भरत, मेरा यह मत है कि तुम तो मानो साक्षात शरीरधारी श्री राम स्नेही हो। तुम कह भरत कलंक यह रामा, हम सब कह उपदेश सिया रामा। राम भगति रस सिद्धित रामा, भायः समौ गणेश सिया रामा। जय श्री राम। हे भरत, तुम्हारे लिए तो यह कलंक है और हमारे लिए उपदेश है। श्री राम भक्ति रूपी रस की सिद्धि के लिए यह समय बड़ा शुभ हुआ। नौ विधु विमल तास जसु तोरा, रघुवर किंकर कुमुद चकोरा। उदित सदा अथहि कबहू ना, घटहि न जग नभ दिन दिन दूना। वरन हे तात, तुम्हारा निर्मल यश नवीन चंद्रमा है और रामचंद्र जी के भक्त कुमुद और चकोर हैं। यह चंद्रमा सदैव उदय रहेगा, कभी अस्त नहीं होगा। संसार रूपी आकाश में यह घटेगा नहीं, दिन दिन दूना होगा। कोक तिलोक प्रीति अति करही, प्रभु प्रताप रवि छबहि न हरही। निस दिन सुखद सदा सब काहू, ग्रसहि न कै करतब राहु। त्रिलोक रूपी चकवा इस यशस्वी चंद्रमा को देखकर बहुत प्रीति करेगा और प्रभु रामचंद्र जी का प्रताप रूपी सूर्य भी उसकी शोभा नहीं घटाएगा। यह चंद्रमा रात दिन सब किसी को सुख देने वाला होगा और कैकेयी का कुकर्म रूपी राहु भी उसे नहीं ग्रसेगा। पूरन राम सप्रेम प्रियोसा, गुरु अवमान दोष नहीं दूषा। राम भगत अब अमीय अधाहु, कीन्हु सुलभ सुधा वसुधाहु। यह रामचंद्र जी के सुंदर प्रेम रूपी अमृत से पूर्ण है और गुरु के निरादर रूपी कलंक से दूषित नहीं है। रामचंद्र जी के भक्त अब उस अमृत से तृप्त हो जाए। तुमने पृथ्वी पर भी अमृत को सुलभ कर दिया। भूप भगीरथी सुर सरियानी, सुमिरत सकल सुमंगल खानी। दशरथ गुण गण बरनिन जाही, अधिक कहा जेहि सम जग नाही। राजा भगीरथ यहाँ गंगा जी को लाए, जिसका स्मरण ही सब सुमंगलों की खान है। दशरथ जी के गुणों का वर्णन नहीं किया जा सकता। अधिक क्या
उनके सम्मान संसार में कोई नहीं है। जय श्री राम। आगे की कथा हम आपको अगले एपिसोड में सुनाएंगे, मतलब जब हम, और वही करिए सब्सक्राइब वगैरह जो जो करना है। जय श्री राम।